हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं गर्भावस्था का सबसे पक्का और सच्चा प्रमाण क्या होता है? वो है फीटल हार्ट साउंड, यानी बच्चे की धड़कन। बच्चे की धड़कन माँ की धड़कन से बिल्कुल अलग होती है और ये करीब 120 से 160 प्रति मिनट चलती है। इसे डॉपलर मशीन से 10 से 12 हफ्ते में और पेट पर स्टेथोस्कोप से 18 से 20 हफ्ते में सुना जा सकता है। और जब ये धड़कन सुनाई दे तो समझ लीजिए प्रेगनेंसी कंफर्म है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये जानकारी यदि आपको उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।